अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। इस गाड़ी का प्रॉब्लम ये है कि जब चला रहा है गाड़ी को बहुत आवाज़ आ रहा है और कभी कभी ऐसा लग रहा है गाड़ी चलते चलते ऐसा लग रहा है कि झट से कोई ब्रेक मार रहा है या पीछे से खींच रहा है, इस तरह से गाड़ी अटक जा रहा है। तो आप साउंड देख के आपको पता चल रहा होगा कि इसका साउंड कैसा है। तो पिछले एक वीडियो में मैं दिखाया था कि उसका मोटर का जो शाफ्ट वगैरह और जो बेयरिंग है वो ख़राब हो जाने से इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा था। तो चलिए इस गाड़ी को भी हम देख लेते हैं कि ये गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए दोनों तरह का चक्का उठा के ही देखेंगे हम। तो इस तरफ तो देख लिया, आप देखिए इस तरफ भी देख लीजिए एक बार। तो देखिए जब भी एक्सीलेटर को छोड़ दे रहे हैं तो झट से अटक जा रहा है गाड़ी। तो देखिए इस तरह से अटक गया यहाँ पे, और कभी कभी गाड़ी चलते चलते ही इसी तरह से अटक जा रहा है गाड़ी। तो चलिए इसको पहले मोटर को खोल लेते हैं और देखते हैं कि मोटर का फॉल्ट है या दूसरा फॉल्ट है। तो उसको चेक करने के लिए पहले तो मोटर को खोल के बाहर ही एक बार चेक करके देखना पड़ेगा कि क्या चीज़ का फॉल्ट है इसमें। तो चलिए मोटर को खोल लेते हैं। तो देखिए हम मोटर को खोल लिए और बाहर ही इसको देख रहे हैं। तो देखिए इसमें स्मूथली घूम रहा है, किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत नहीं है मोटर घूमने में, ठीक है, एकदम इजीली घूम रहा है। हालांकि जो पिछले वीडियो में मैं दिखाया था उसमें मोटर का फॉल्ट था, तो इसमें देखिए मोटर का कुछ भी फॉल्ट नहीं है। इसका साउंड भी मस्त है और बाकी इसमें कोई दिक्कत वाला चीज़ है भी नहीं। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अभी गियर बॉक्स को खोलना पड़ेगा। गियर बॉक्स खोल के इसके अंदर क्या है वो देखना पड़ेगा फिर, क्योंकि गियर बॉक्स खोलने के बाद ही पता चलेगा कि इसका क्या ख़राब हुआ या कोई टूटा फूटा है क्या। तो चलिए इसका जो गियर बॉक्स है उसको खोल लेता हूँ। और आप लोगों का अगर ई रिक्शा टेस्टर डिवाइस पुलर वगैरह चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके ले सकते हो, ये सब मैं ऑनलाइन सेल करता हूँ। तो देखिए इस गियर बॉक्स के अंदर ऑयल ज़रा सा भी नहीं है, ज़रा सा भी इसके अंदर ऑयल नहीं है। तो हो सकता है कि इसके वजह से ही कुछ टूटा फूटा होगा। तो देखिए इसका पिनियम वगैरह सब कुछ सूख गया है पूरा। तो यहाँ से तो घुमाने पे पिनियम सही लग रहा है, बाकी खोलने के बाद ही पता चलेगा। तो देखिए हो सकता है गाड़ी वाला ध्यान नहीं दिया होगा और बहुत दिन से ऑयल वगैरह नहीं डाला है, इसकी वजह से ऑयल सूख के इस तरह का प्रॉब्लम हुआ होगा। तो देखिए इसमें भी थोड़ा सा साउंड आ रहा है, तो जाम वगैरह तो इसमें नहीं है, तो ऑयल ना होने के कारण ही ऐसा हुआ होगा। बाकी इसका बेयरिंग वगैरह खोल के देखना पड़ेगा कुछ टूटा फूटा है क्या। तो ये जाम भी नहीं है उतना, सिर्फ आवाज़ आ रहा है। इसके अंदर जो ग्रीस रहता है वो ख़त्म हो गया, ऑयल भी ख़त्म हो गया, इसकी वजह से अभी ये आवाज़ आ रहा है। तो इसको ग्रीस डाल के लगाएंगे तो हो सकता है कि चलेगा। इसको थोड़ा वॉश करके देखेंगे और बाकी इसका दूसरा सब देख लेता हूँ एक बार। तो देखिए यहाँ पे इसका जो बेयरिंग है वो टूटा हुआ है, इसके वजह से ही जो झट से रुक जा रहा था, इसी के वजह से हो सकता है। तो देखिए बेयरिंग टूट के एकदम पूरा निकल गया और साउंड भी इसी के वजह से आ रहा होगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको पूरा सफाई करते पहले और उसके बाद फिर इसका जो बेयरिंग है उसको चेंज करेंगे। और एक बात है, इसमें जो बेयरिंग लगा हुआ है वो थोड़ा अलग टाइप का बेयरिंग है। कि देखना कि हर गाड़ी में ज़्यादातर क्या होता है कि 62 वाला बेयरिंग लगा हुआ रहता है, लेकिन इसमें 6001 वाला बेयरिंग लगा हुआ है, 2 गो, ठीक है। जो डबल गियर है उसमें 6001 गो बेयरिंग लगा हुआ है। हालांकि ज़्यादातर गाड़ी में 62 वाला बेयरिंग लगा हुआ रहता है। तो चलिए हम जो तीनों बेयरिंग है सबको खोल लेता हूँ एक एक करके। एक तो पहले से ही खुला हुआ है जो टूट गया है वो, और बाकी का 2 को भी खोल लेता हूँ। तो देखिए मैं ज़्यादातर इसी पुलर से ही खोलता हूँ इसको। अगर ये वाला पुलर भी आप लोगों को चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके ले सकते हो। इसमें क्या है कि ये सब बेयरिंग खोलने में इजी होता है, देखिए कितना इजीली खोल गया ये। और इस पुलर में आप 62 और 6001 दोनों बेयरिंग ही खोल सकते हो। तो ये पुलर अगर आपको चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके ले सकते हो। और बेयरिंग पुलर, एक्सेल पुलर, ड्रम पुलर, ये सब भी चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके आप ले सकते हो। और ई रिक्शा टेस्टर डिवाइस ऑल इन वन वाला मेरे पास अवेलेबल है, वो मैं बना के सेल करता हूँ। अगर चाहिए तो वो मिलेगा आप लोगों को। उसको लेने के लिए आपको ऊपर दिए गए नंबर पे मुझे कांटेक्ट करना है। उस नंबर पे मेरा व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप के आपका फुल एड्रेस देना है और उसी नंबर पे मेरा फ़ोन पे गूगल पे है, उस पर आपको पैसे पे करना है। तो सामान को मैं कोरियर या तो बाई पोस्ट के जरिए, जिस पे आपको मर्जी जो आप बोलोगे उसी के जरिए हम भेजेंगे सामान को। अगर कुरियर में बोलोगे तो करिए कुरियर के जरिए, और अगर बाई पोस्ट में बोलोगे तो बाई पोस्ट के जरिए, दोनों तरह से अवेलेबल है भेजने का। तो इसके लिए आपको पैसे पे करना है और एड्रेस व्हाट्सएप पे देना है, आपका फुल एड्रेस दे देना है। तो इस सामान को हम यहाँ से कुरियर कर देते हैं फिर।
तो देखिए ये वाला नंबर देख लीजिए एक बार, ये 6001 ये बियरिंग का नंबर है। हालांकि ये बियरिंग बहुत कम गाड़ी में लगता है, ज़्यादातर इसके जगह पे लगता है 6201 वाला बियरिंग। तो चलिए मैं बियरिंग को चेंज कर लेता हूँ, तीनों बियरिंग को चेंज कर देंगे। अभी लगा के सिर्फ दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि बियरिंग छोटा बड़ा है। तो देखिए मैं तीनों बियरिंग नया लगाने वाला हूँ। और इस डिफेंस का जो प्रॉब्लम हुआ वो ऑयल ना होने के कारण ही ऐसा प्रॉब्लम हुआ। और इसको मैं सफाई किया केरोसिन से, वीडियो लंबा हो जाएगा इसके वजह से मैं सफाई करने वाला वीडियो नहीं दिया, आप इजीली साफ कर सकते हो उसको। और देखिए मैं जब भी डिफेंस को खोलता हूँ एक तरफ ही खोलता हूँ, एक तरफ पूरा उसका ड्रम वगैरह एक्सेल सब लगा हुआ रहता है, सिर्फ एक तरफ का नट खोल के उसको डिफेंस को पूरा निकाल लेता हूँ, क्योंकि इसमें टाइम बहुत बच जाता है। और अगर मंदिर वाला होगा तो उसमें क्या है कि पूरा खोलना पड़ता है, क्योंकि जब तक दोनों तरफ का ड्रम एक्सेल नहीं निकालोगे तब तक उसका मंदिर जो है वो नहीं निकलता है। और ये वाले गाड़ी में यही सिस्टम अच्छा है, क्योंकि एक तरफ का जो 5 गो नट लगा हुआ रहता है उसको खोलते ही एलिंग की नट वाला उसको खोलते ही ईजिली निकल जाता है। तो चलिए अब हम पिनियम को लगाएंगे। देखो पिनियम को भी सफाई कर लिया मैं, और इसको भी केरोसिन से एकदम अच्छे से वॉश करके खोल के पूरा वॉश करके देखा कि सब कुछ सही है। तो फिर मैं दोबारा इसको देखिए अंदर ग्रीस भी डाल दिया उसके, और दोबारा लगाने जा रहा हूँ। तो देखिए इसमें एक बात आपको देखने वाला चीज़ है, यहाँ पे एक वॉशर लगा हुआ रहता है। ये वॉशर हमेशा देखना कि डबल गियर के जो छोटा वाला गियर है उसके ऊपर लगा हुआ रहेगा, ठीक है। ये ध्यान देने वाला बात है, ठीक है, क्योंकि आप अगर गलती से नीचे लगा दिए, बड़े वाले गियर में लगा दिए, जैसे कि डबल गियर का बड़े वाले गियर है उसमें लगा दिए, तो जाके बड़ा जो डबल गियर है वो जाके पिनियम में अटैच हो जाएगा और ज़्यादा साउंड आएगा। फिर इसके वजह से जो डबल गियर है उसके छोटा वाला गियर के ऊपर में लगाना है, ताकि डबल गियर पिनियम में जाके अटैच ना हो। जब इस तरफ का ढक्कन को लगाएंगे तब वो जो वॉशर दिया हुआ है वो नीचे की तरफ डबल गियर को थोड़ा धकेल देगा और पिनियम में अटैच नहीं होगा फिर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैं वॉशर लगा दिया, और अभी थोड़ा रिजबॉन्ड जो सोल्यूशन आता है रिजबॉन्ड आटा उसको लगा रहा हूँ ताकि लीकेज ना हो। ये देना ज़रूरी है, अगर आप दे दोगे तो इसमें लीकेज होने का चांस 1% भी नहीं रहता है। और अगर नहीं देते हो तो कभी कभी क्या होता है कि लीकेज होने का चांस रह जाता है, इसलिए हो सके तो आप इसको दे दीजिएगा जो रिजबॉन्ड आटा आता है वो। और अगर आप रिजबॉन्ड लगाते हो तो वॉशर देने की भी ज़रूरत नहीं होता है, अगर वॉशर है तो आप दे दीजिए, अगर नहीं है तो सिर्फ रिजबॉन्ड आटा से ही काम हो जाता है। तो चलिए मैं दोनों में ही इस सॉल्यूशन को लगाता हूँ और उसके बाद इसको फिटिंग करता हूँ। तो एक बात आप लोगों को बोलना चाहूँगा, आप लोग बहुत सारे भाई लोग वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो घंटी का बटन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको मिल सके। और आप लोगों को पता है मैं मेरी चैनल में तकरीबन 300 से भी ज़्यादा वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। ई रिक्शा का बोले तो टोटल वीडियो जितना भी रिपेयरिंग का वीडियो है मेरे चैनल में आपको मिल जाएगा, हर तरह का वीडियो मिल जाएगा। तो जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पूरा देखिए, अगर आपको काम सीखना है तो। अगर पूरा वीडियो आप देख लिए तो कहीं पे भी जाके आपको काम सीखने की ज़रूरत नहीं होगा, क्योंकि हर तरह का वीडियो मेरे चैनल में पहले से ही दिया हुआ है। और जो भाई लोग मुझे कॉल करके काम के बारे में पूछते हो, मैं भी काम करता रहता हूँ दिन भर, तो अगर बहुत ज़रूरत हो तो आप लोग 7 से 9 बजे, शाम को 7 बजे से 9 बजे तक कॉल करके कोई भी सवाल पूछ सकते हो। और अगर आप लोगों को डिवाइस वगैरह कूलर वगैरह चाहिए हो तो आप कभी भी कॉल करके मुझसे ऑर्डर कर सकते हो। और सबसे बेटर है आप मेरे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके वहाँ पे आप एड्रेस दे देना, और जो फ़ोन पे, पेटीएम या तो गूगल पे में पैसे पे कर दोगे तो सामान को यहाँ से हम कोरियर कर देंगे। क्योंकि मैं भी दिन भर काम करता रहता हूँ, इसके वजह से फ़ोन पे ज़्यादा बात करने का उतना टाइम नहीं रहता है। तो चलिए इसको अब फिटिंग कर लेते हैं। देखिए दोनों तरफ में मैं रिस्पॉन्ड जो सोल्यूशन है उसको लगा दिया। अब इसको फिटिंग करके फिर आप लोगों को चला के भी दिखाते हैं। इसको देखिए फिटिंग करना इजी है। तो चलिए इसको फिटिंग करके इसका नट वगैरह टाइट कर लेता हूँ, फिर चला के भी आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखिए इसको मैं लगा लिया। अब इसको गाड़ी पे भी फिटिंग करके आप लोगों को दिखा देता हूँ, और आप लोग साउंड को भी अच्छी तरह से देख लेना एक बार, क्योंकि इसमें जो बियरिंग है वही ख़राब हुआ था। तो मैं तीनों बियरिंग को चेंज कर दिया, जो 62 एक वाला बियरिंग और
6001 वाला बियरिंग, दोनों को चेंज कर दिया मैं। और इसमें जो बड़ा वाला बियरिंग था 6006, वो वाला बियरिंग सही था, इसके वजह से मैं उसको चेंज नहीं किया। और 6004 वाला भी सही था। और इसका जो पिनियम है उसको मैं वॉश करके फिर लगा दिया। आप लोगों के सामने ही देखा कि इसका मैं पिनियम चेंज नहीं किया, उसको सिर्फ वॉश करके उसके अंदर ग्रीस डाल के फिर मैं उसको लगा दिया। तो देखिए जो दिक्कत था पहले, अब तो वो वाला दिक्कत नहीं है। तो आप भी इस तरह से ठीक कर सकते हो अगर ऐसा प्रॉब्लम आपके पास आता है तो थैंक्स फॉर वॉच।